तो गाइज आज हम बनाएंगे अदरक से मिठाई। ये देख सकते हो आप, इस तरह की बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि सब अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे अदरक से मिठाई। तो सामने पड़ी है, देख सकते हो आप, ये 200 ग्राम है और इनको मैंने धो लिया है, साफ कर लिया अच्छे से। और अब इनका छिलका उतारेंगे। तो इस तरह से कट करके अलग अलग बाद में छिलका उतारेंगे, ताकि यहाँ पे जो डस्ट लगी होती है वो अच्छे से निकल जाए। और छिलका इनका इसी तरह से उतारना है, बस थोड़ा सा ऊपर ऊपर का जो ये स्किन सी होती है ये वाली उतारनी है। तो इस तरह से मैं ये उतार लेती हूँ और छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो अब देखिए मैंने सभी को छील लिया है और इनका छोटे टुकड़ों में कट करेंगे इस तरह से। ये देखिए ऐसे मैं सारी कट कर लेती हूँ। ये देखिए, तो ये देखिए सारी कट कर ली है मैंने। अब इसको एक मिक्सी के जार में डालेंगे। ये देखिए, तो ये सारी डाल दी इसमें और फाइन पेस्ट बनाएंगे ढक्कन लगा करके। तो ये देखिए फाइन पेस्ट बना लिया है मैंने। अगर इस तरह से पीसी ना जाए तो 1-2 चम्मच आप पानी डाल सकते हो बीच में। ये देखिए इस तरह से फाइन पेस्ट बनाना है, बीच में टुकड़े नहीं रहने चाहिए मोटे वाले, वरना मिठाई बनाएंगे तो उसमें प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली है, अभी गैस पे नहीं रखी है। तो ये अदरक वाला पेस्ट इसमें ट्रांसफर कर देंगे सारा। तो अब देखिए 200 ग्राम अदरक थी, 200 ग्राम इसमें गुड़ या शक्कर या फिर चीनी जो भी आपको अच्छी लगे वो डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे शक्कर ली है, गुड़ वाली। अब देखिए इस जग में 100 ग्राम पानी डालेंगे और इसको अच्छे से धो लेंगे। जो भी इसके ऊपर अदरक का पेस्ट लगा हुआ है वो उतर जाएगा और ये पानी इसके अंदर डाल देंगे। अब यहाँ पर देखिए मैंने थाली ली है और थाली को उल्टा कर लिया है और इसके ऊपर 1 चम्मच घी डालेंगे और इसको ग्रीस कर देंगे अच्छे से। ये प्रोसेस हमें पहले ही करना है, बाद में टाइम नहीं लगेगा। इस तरह से ग्रीस करके पहले ही रख लेना है। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख ली है इंडक्स के ऊपर और फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, मीडियम टू लो रखेंगे और इसको मिक्स करेंगे और इसी तरह से हिलाते रहेंगे इसको। और इस तरह से अगर बनाएंगे तो अदरक बच्चे तो क्या बड़े भी छीन छीन कर खाएंगे। तो इस तरह से बनाना आप, सर्दी में बहुत ही हेल्दी है। खांसी जुकाम कफ जिसके भी प्रॉब्लम है वो छूमंतर हो जाएगा हर रोज़ ये खाने से। लगातार 7 दिन एक पीस खा लीजिए, जो मैं मिठाई बनाने वाली हूँ उसका। तो ये रेसिपी कोई भी बना सकता है, बिल्कुल ही आसान है और इसको कोई झंझट नहीं है बनाने में। बस इसी तरह से हिलाते रहना है और फ्लेम का ध्यान रखना है, फ्लेम लो रखना है, मीडियम टू लो, नहीं तो ये कड़वी हो जाएगी, गुड़ भी हमारा कड़वा हो जाएगा। तो इस तरह से इसको हिलाते रहना है बस। तो इस तरह से अदरक बनाकर खाइए। अदरक के बहुत सारे फायदे होते हैं हमारे शरीर के लिए। तो अदरक जो होता है वो डाइजेशन के लिए बढ़िया होती है और पोटेशियम जिंक भरपूर मात्रा में होता है। सर्दी में इसे खाने से इम्यूनिटी भी स्ट्रांग रहती है। तो वैसे डायरेक्टली तो हम नहीं खा सकते हैं, तो इस तरह से बनाकर तो खा सकते हैं, बहुत टेस्टी होती है। और इस टाइम अगर बीच में कोई आपको मोटा टुकड़ा दिखे अदरक का तो निकाल देना है, नहीं तो खाते टाइम ब्लास्ट हो जाएगा। जब एकदम से दांत के नीचे आएगा ना तो ये देखिए अदरक हमारी पक चुकी है और ये देखिए इस तरह का पेस्ट बन गया है। और अब यहाँ पर इसमें 1/4 ये टीस्पून है इलायची पाउडर डालेंगे। तो इससे फ्लेवर बढ़िया हो जाएगा और थोड़ा सा टेस्ट अलग होगा। तो इसको मिक्स कर देते हैं इसमें। तो अब यहाँ पर देखिए
थोड़ी सी इसमें चाशनी बना करके डालेंगे। तो 200 ग्राम चीनी, 100 ग्राम पानी, इस तरह से मिक्स करके आप बना लेना। चाशनी गाढ़ी बनानी है तो मैंने पहले ही बनाई हुई है, मेरे पास पड़ी थी तो मैंने वही डाल दी है। अब इसको गाढ़ा होने तक पकाएंगे। तो ये देखिए हमारा पेस्ट गाढ़ा हो गया है। अब इसको चेक करेंगे परफेक्ट बना है या नहीं। तो इस तरह से कटोरी में ठंडा पानी लेंगे और थोड़ा सा इसके अंदर डालेंगे और थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं, क्योंकि हम हाथ से टच नहीं कर सकते, गर्म बहुत ज़्यादा है। तो ये देखिए अब चेक करेंगे, ठंडा हो गया है। तो ये देखिए इस तरह से इकट्ठा करने पे इस तरह से ये बॉल सी बन जाए। ये देखिए ऐसे, ये देखिए एकदम परफेक्ट बन चुका है। तो अब देखिए यहाँ पर हमारी पहले से तैयार की हुई थाली रखेंगे और इसके ऊपर डालेंगे कड़कड़ाती ठंड में इस तरह से ये वाली मिठाई बनाकर ज़रूर खाइए। तो इस तरह से थोड़ा सा फैला देते हैं। तो ये देखिए इस तरह से अगर बाहर निकलती हो तो इस तरह से ऐसे समाते रहेंगे बाहर से। इस तरह से थोड़ी देर में सेट हो जाएगी ये, 2-4 मिनट में ठंडी होने तक। इस तरह से इनको इस तरह से वापस करते रहेंगे, इसको ऐसे सेट करते रहेंगे थोड़ी देर के लिए। ये देखिए बहुत ही जल्दी सेट हो जाएगी, सख्त होने लगी है थोड़ी थोड़ी। तो ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा सेट होने पे इसमें कट लगा देंगे पहले ही, इसके ठंडे होने के बाद इसमें कट नहीं लगेंगे। तो इस तरह से कट लगा देंगे, ये थोड़ा सा चिपचिपा होगा तभी लगा देंगे। ये देखिए बाद में मुश्किल हो जाता है, तो मैं लगा देती हूँ इसमें कट। तो ये देखिए कट मैंने लगा दिए हैं। तो इसमें पहले ही कट लगा लें, ठंडा होने के बाद कट नहीं लगेगा। अब इसको 2-3 घंटे तक सेट होने देते हैं, उसके बाद डीमोल्ड होगा ये। तो ये देखिए गाइस सभी को डीमोल्ड कर लिया है मैंने, और ये देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया बनी है। ये कोई मिठाई नहीं है, ये एक औषधि है। तो अदरक अगर आपको उस तरह से पसंद नहीं है खानी तो इस तरह से खाइए, तो सर्दी में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और ये खाना खाने के बाद एक पीस ले लीजिए या फिर सोते टाइम ले लीजिए, दूध के साथ लिए, चाय के साथ लिए, कुछ भी ले लीजिए इसके साथ। और बहुत ही अच्छी है, छाती का बलगम, गले की खराश और खांसी जुकाम सभी में राहत देने वाली है, औषधि है ये। तो आप ज़रूर ट्राई करें इसे। और ये देखिए अभी भी ये नरम पड़ी है थोड़ी, क्योंकि मैंने थोड़ा सा जल्दी ही डिमोल्ड कर लिया इनको। थोड़ी देर में ये धीरे धीरे हार्ड हो जाएंगी। और आप इनको अदरक की कैंडी बोल सकते हो या फिर अदरक की बर्फ़ी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगले वीडियो तक के लिए बाय।